बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारुफ करवा दें। मेरा नाम फैज़ान रहमान है और आज मेरा टाइपिंग का दूसरा टेस्ट है। दूसरा टेस्ट है। फिजान, एक टेस्ट आपसे सवाल भी पूछना है। आप हमें ये बता दें कि इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं। ऐसी इन्फॉर्मेशन जो हम कीबोर्ड के जरिए कंप्यूटर के देते हैं उसे इनपुट कहते हैं। इनपुट डिवाइस ठीक जो है जी, वो कंप्यूटर को काम डिवाइसेस करता जो है। कंप्यूटर को डाटा फराहम करती हैं वो इनपुट डिवाइसेस यस हैं। सर। ठीक है जी, आप स्टार्ट कर दें लिखना। क्या बात। इसके बाद किसका टेस्ट है जी? ठीक है, फिर रेडी रहेगा। यस फिजान, स्कोर है आपका 57। ठीक है, शाबाश बेटा। इस हिसाब से आपको 25 में से 25 नंबर पूरे दिए जा रहे हैं। शाबाश। थैंक यू।